sheer pleasure to be the part of Bhubaneswar Literature Festival 2013. I'm here before you to share my experiences, what I have learned from life, and what existence has taught me. Last evening, when Aseem Singh and his team came to see me, I saw the brusher of this event, and something is written that romance with music and poetry in conversation with Annu Kapoor. So we will talk. We would like to hear you talk a little less and hear you sing a little more. But before that, let me inform that Anuji started work at a very early age. He was born in Bhopal, and I know for sure that he started working in folk theatre from the age of 16. Yes, that's right. And then he also went to National School of Drama for some time. Yes. And then embarked on his film journey in Mumbai. As we all know, Antakshri was one of the things which brought him into highlight. How did Antakshri happen? You see, struggle, the basic struggle is for roti, kapda and makan, obviously. So I was facing that basic struggle till 93. Roti, kapda, makan. We all are struggling. Even Mukesh Ambani is also struggling. So, one fine day, I got a call. I was in parlor. Okay, please come. Initially, I left this program because I didn't have dates. Then the director, Gajendra Singh from ZTV, called me and he said, please come. And he started crying. I said, why you're crying? And he said that my anchor who replaced you just left the set and disappeared. I said, just dhundo bhai, jaake idhar udhar chala gaya hoga, bathroom kahin gaya hoga. Nahin chala gaya sir. So I reached National Association, NAB studio we call on Worli Sea Face. That was 6th August 1993. I reached there. I said, kya hai bhai tumhara? उन्होंने कहा जी ये कॉन्सेप्ट है आपने इसका प्रोमो भी किया था और द एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर केम हर नेम वाज इज लक्ष्मी लारोया एंड शी सेड इन अ वेरी जोवियल मैनर शी सेड अनुजी आपने एक बार हमें डिच किया है एंड आई टुक इट वेरी सीरियसली आई सेड आई हैव नेवर डिच एनीवन इन माय लाइफ एंड नेवर एवर यूज दिस टर्म नाउ यू हैव गिवन मी दिस स्क्रिप्ट आई डोंट अग्री विद द स्क्रिप्ट Whatever I say is the script. Is that clear? Your script is not up to the mark. Whatever I say is the script. And let me add you one more thing, that if you trust me, your organization or yourself will never have to look back. You can trust me. I am a reliable guy. Shall I go? In the very first episode, they didn't have clothes for me. So the very first episode of Antakshri, I was not wearing a makeup. And the very first episode, the director said, aap koi bhi ek cue de dijiye. It was not there in their concept, for they could not visualize anchor singing in a good, with professional quality singing. So he said, ek cue de dijiye aap Antakshri ka pehla round ka. So I said, kya? Any letter.
cha pa pha udiya ka u de dijiye, dilip ka da de dijiye. Okay, can we roll? I said, okay. So usne ka action, and cut back to me on stage. मैंने कहा मैं आपको पहला राउंड का पहला क्यू देने जा रहा हूं. There were three musicians, Shantanu Banerjee, Anoop Shankar and Girish Siswa. I didn't know them, not at all. 6th August, let's say before 4 o'clock. I said, दादा सुर दीजिएगा. हिंदी में सुर देने को मतलब है, give me the, जैसे अभी बोल रहे सुर दीजिए. सुर दो भी. मैंने कहा सुर दीजिएगा. एंड आई स्टार्टेड. मैं सोया अखियां मीचे तेरी जुल्फों के नीचे दुनिया को छोड़ दीवानी अब रहा जमाना पीछे मैं सोया अखियां मीचे ये कौन हंसी शर्माया बादल को पसीना आया बादल को पसीना आया मैं सोया अखियां मीचे मैं सोया अखियां. Two things here. One is, I think Antakshi was probably the first reality show on television Jee. Where everything was live and new. And I have watched, I mean, it used to be the favorite show in my family and as I'm sure in most of the families here. And we apart from Antakshi, we used to look forward to, you know, hearing him sing. Aur usme ek cheez thi ki jab aap gaate hain Rafi ko bhi. Jee. तो यू ऐड योर ओन पर्सनल टच टू इट. आई मीन वो हरकत एक थोड़ी सी ऐड कर दी, थोड़ा सा उसको अपने स्टाइल में गा दिया. वो मतलब आई मीन हाउ डू यू एक्सप्लेन दैट. एंड ऑफ कोर्स आई विल नॉट बी एबल टू एलाबोरेट और एक्सप्लेन इट, बट राइट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग आई एम वेरी सेंसिटिव अबाउट म्यूजिकल कंपोजिशन. आई एम वेरी सेंसिटिव अबाउट द लिटरेचर. I am totally against so-called remixes. So without hampering, without murdering the composition. Yes. The musical richness of a composition. If one can enhance it without spoiling the game. Yes. I mean, that's what you did all the time. दुनिया ओ दुनिया. देखिए डी क्या है, ई जी डी कर दो. दुनिया दुनिया ओ दुनिया तेरा जवाब नहीं. माइनर. दुनिया ओ दुनिया तेरा जवाब नहीं तेरी जफाओं का बस कोई हिसाब नहीं. दुनिया ओ दुनिया. मैं आई एम सिंगिंग द वे किशोर कुमार है संग. तेरी जुबां पे है
zikr sitaron ka tere labon pe hai naam baharon ka. Ye original hai. Now what I felt like making a bridge without, you have to be sensitive, you have to have that kind of knack not to spoil the game, not to murder the composition. Now I tried to make a bridge. Teri zubaan par hai zikr sitaron ka tere labon pe hai naam baharon ka. Teri zubaan pe hai. Did I spoil the game? Did I murder the emotions? No. So ye jo hai, ye sensibility aap pe aayegi jab aap bade vidwanon ko sunenge, unke saath baith ke seekhenge aap. Tab aapko pata padega, music ki baat kar raha hoon. Tab aapko malum padega. Aur music, if I ask you to tell me 10 tunes, you will not be able to tell me. Believe me. Anybody? Do you remember a tune? Anybody from you? Sare music lovers hain, aap literature ke shaukeen log hain. Tunes 10 nahi bata payenge aap. Lekin agar main aapse kahun 10 gaane, aap 500 gaane bata denge. Ek tune, song pata hai kab banti hai? Jab usme words aate hain. Words ka matlab hai literature. Tarara taradi tarare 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 tarada tarada tarade tarada tarada tarada. Ye kya hai? To tune hai, kuch samajh mein nahi aayega aapko, yaad bhi nahi hoga, kabhi nahi yaad hoga. Tune tararare tarare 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 tarare. Beethoven ka hai ya G minor, G minor. Down, down, down. Fortieth symphony composed by Wolfgang Amadeus Mozart in G minor. Bahut kam tune yaad hongi aapko, bata nahi payenge, bade bade log nahi bata payenge. Ta da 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 da. Ye tune hai, baad mein composers ne is tune ke upar gaane bana liye, baad mein alag baat hai. Ek tune gaana banti hai jab usme word aate hain. Itna na mujhse tu pyar badha ke main ek badal awara, tab aata hai. तो हिंदी के संस्कृत के संगीत में ही गीत छुपा है, इसलिए वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं. वर्ड्स ही एक गाने को वल्गर बनाते हैं, वर्ड्स ही एक गाने को पोएट्री बनाते हैं, और वर्ड की वजह से ही एक वर्ड्स और लैंग्वेज की वजह से ही एक गाना सस्ता हो जाता है, एक गाना सस्ता हो जाता है और एक गाना साहित्य बन जाता है, लिटरेचर बन जाता है. Who have been your favorite music composers and lyricists? Within the Indian film industry, I mean, there are a lot of them, but if you have to name a few, not that the others are not. Let us put it in another way. I've never believed in favoritism, so I can say I love the poetry of Shailendra, Sahir Ludhianvi, Kaifi Azmi, Pandit Bharat Vyas, Majru Sultanpuri, and later on Anand Bakshi and Raja Mehndi Ali Khan. Singers mein to apne aap bahut hain, Mohammad Rafi hain, Kishore Kumar hain, Mukesh hain, Dada Mannade hain, तलत महमूद हैं, लता मंगेशकर हैं, आशा भोसले हैं, ये तो नवरत्न हैं. और म्यूजिक कंपोजर्स में आई कंसिडर भीष्म पितामह, हमारे यहाँ म्यूजिक कंपोजर्स तो बहुत हैं, कर्ण हैं, अर्जुन हैं, बड़े बड़े हैं. लेकिन आई कंसिडर एस डी बर्मन एज द भीष्म पितामह ऑफ हिंदी फिल्म म्यूजिक, एस डी बर्मन को. सर आपने some formal training in music? मेरे बाप को भी म्यूजिक के बारे में कुछ पता नहीं था.
आप जैसे लोगों के साथ अच्छे लोगों को जब आप सुनेंगे तो अच्छा साहित्य पढ़ना बहुत जरूरी है. नीरज जी ने एक बहुत अच्छी बात कही थी, ध्यान रखना आप. मनुष्य होना, आई विल नॉट बी एबल टू ट्रांसलेट दी व्हाट आई एम गोइंग टू से इन हिंदी. ध्यान रखना आप, हर लैंग्वेज की अपनी एक लिमिटेशन है, बहुत लिमिटेशन है. टू बी और नॉट टू बी, दैट इज द क्वेश्चन. कोई हिंदी वाला आदमी इसको एज इट इज अच्छा ट्रांसलेट नहीं कर पाया, विश्वास मानना, कोई नहीं कर पाया. द वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप बट आई हैव प्रोमिसेस टू कीप एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप. इसका काफी अच्छा ट्रांसलेशन किया दादा हरिवंश राय बच्चन ने. गहन सघन मनमोहन वन तरु मुझको आज बुलाते हैं, गहन सघन मनमोहन वन तरु मुझको आज बुलाते हैं, किंतु किए जो वादे मैंने मुझे याद आ जाते हैं. अभी कहाँ आराम बदाइए मूक निमंत्रण चलना है, अरे अभी तो मिलो मुझको चलना है. भाषा की अपनी लिमिटेशन है, लेकिन फिर भी काफी लोगों ने कमाल कमाल की चीज की है. हिंदी फिल्म में साहित्य बना दिया है, हिंदी फिल्म के गानों में साहित्य बना दिया है. एक तरफ अभी मैं सोच रहा था, आप लोग लाइकली माइंडेड लोग हैं, आप सुनने ही इसलिए आए हैं. देखिए यहां पर इस भुवनेश्वर लिटरेचर फेस्टिवल में आप माइंड सेट करके आए हैं कि आप इस तरह की बातें ही सुनेंगे. राखी सावंत का मुजरा देखने नहीं आए हैं, इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूं. क्योंकि जो लोग मुजरा देखने आए हैं, जो लोग मुजरा देखने आए हैं, उनको आपको बताना चाहता हूं कि आजादी की स्वतंत्रता की लड़ाई में गांव गांव नगर नगर कूचे कूचे से लोग जो भारत माता की स्वतंत्रता के बलिदान के लिए कूदे, उनमें बनारस की वेश्याएं भी शामिल थी. बनारस के कोठे के ऊपर बनारस की वेश्याओं ने देशभक्ति के मुजरे किए हैं, देशभक्ति के मुजरे किए हैं. सुनिए आप, आपने कहीं नहीं सुना होगा. मैंने इस साल एनडीटीवी के लिए 15 अगस्त का एक शो किया था, 15 अगस्त का, तो विद्याधरी देवी उनका नाम था. सुनिए, मुजरा, पेट्रियोटिक मुजरा, ऐसे बैठे बनारस के कोठों पे. भारत दरना तरना दना दरना दरदा दरारना ठीक है. इत्तेफाक से विद्याधरी देवी की वर्ड्स मतलब साहित्य, ये हमारे पास है, बहुत रेयर कलेक्शन है. लेकिन कंपोजिशन तो नहीं थी. सो भारत माता की उस बेटी को प्रणाम करते हुए मैंने खुद कंपोज किया ये सबके सामने. क्या बात. भारत न रह सकेगा हरगिज गुलाम खाना, भारत न रह सकेगा हरगिज गुलाम खाना, भारत न रह सकेगा हरगिज गुलाम खाना, भारत न रह सकेगा हरगिज गुलाम खाना. आजाद होगा होगा आया नया जमाना, आजाद भारत की बेटियां हैं. एक विषय आ रही है बनारस के कोठे पे, ध्यान रखिएगा. भारत की बेटियां हैं, भारत वतन हमारा, भारत की बेटियां हैं, भारत वतन हमारा, माता के वास्ते है मंजूर सर कटाना, माता के वास्ते है मंजूर सर कटाना. सो बड़ा अश्लील और शलील में और एक गंदी चीज में और साहित्य में शब्दों का ही तो खेला है बाबू, और काय का है. लेडीज एंड जेंटलमैन, मैंने आपको कहा था
He's multifaceted. अभी ये शुरुआत है, अभी आगे आगे देखिए आप, और इनके बहुत पहलू पर्सनालिटीज़ के बाहर आएंगे. ही इज ए कपूर, ओरिजिनली ऑल कपूर्स आर फ्रॉम पेशावर साइड एंड फ्रॉम हिज पेटर्नलिस्टिक लीनेज ही इज़ ए थॉरो पंजाबी फ्रॉम पेशावर. बट हिज मदर वॉज ए बंगाली एंड शी वॉज ऑल्सो ए वेरी फाइन आर्टिस्ट इन मल्टी टैलेंट. Well, she, and she had, did she have a lot of influence over your, you know, development of art and obviously. My And your father also was into. No. My father was a Jat. No connection with any kind of literature or art or poetry or acting direction. Unko kuch matlab. Punjabiyon ko isse sab cheezon se koi matlab nahi hota. Mere father My grandfather was the colonel in British Army, and my great-grandfather sacrificed his life in the service of motherland. He achieved the martyrdom when he was hanged by the British government 8 years before Shahid Azam Sardar Bhagat Singh Ji in Sargodha district. So my great-grandfather Lala Gangaram Kapoor, Shahid Azam Lala Gangaram Kapoor, and his son, my grandfather, Dr. Kriparam Kapoor, never got along well. Because my great-grandfather was a patriot who was ready to sacrifice his life for the motherland. And on the contrary, his son was serving the Firangs, the Gori Sarkar. That's why the father and son never got along well. So this is my paternal side. My mother's side, my maternal grandfather was the Diwan of Tikamgarh state, Babu Bansinath Chatterjee. And childhood friend of Baba Alauddin Khan. So my grandfather was instrumental bringing Alauddin Khan to Tikamgarh and then to shifted him to Mahiyar Gharana. But Bengali, Brahmin, staunch, Gaurvarna, Brahman family. So one fine day, Dr. Kriparam Kapoor, my maternal grandfather, and Babu Bansinath Chatterjee Diwan Sahib, they develop a friendship. They find, yaar, ye tumhara ek ladki hai, hamara bhi beta hai, chalo shaadi kar lete hain. So dono elders ne decide kar liya, highly educated. Aur jab meri mother ko malum pada to my mother ne bangla mein kaha, ami byah korbe na Punjabi. So is baat ke upar, when my father came to know, he went for hunger strike for 13 days. He was not in love with Maya. He was not having any kind of affair or emotional attachment or emotional inclination towards my mother. No. Unka sirf ek ego problem thi. Wo isliye hunger strike ke upar chale gaye. Unhone kaha, "Ae jedi bangalan bamni hai." Hai? Bhai, ode jede praji sege, ode ode father jede sege, unhone kaha, "Kita ki yaar, ae tuhada ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਮਦਨ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਹੈ ਕਮਲਾ ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਏ ਤੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਬੰਬੜੀ ਉਹ ਕੀ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਬਣੀ ਹੋਈ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹ ਕੁੜੀ ਜਦੋਂ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਟੱਚ ਕਰੇਗੀ ਪੈਰੇ ਪੁਣਾ ਕਰੇ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਖਾਣਾ ਤੇ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਹੀ ਵੈਂਟ ਫੋਰ ਹੰਗਰ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਫੋਰ 13 ਡੇਜ਼ ਆਦਮੀ ਕਿਸੇ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਕੇ ਹੰਗਰ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕਰੇ ਇਹ ਸਮਝ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਈਗੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ 14th ਡੇ ਮਾਈ ਮਦਰ brought moong ki dal ka pani aur unhone mere father ko pilaya and mere father ne kaha bhai tu hi meri vatti hai. That's it. My father never called tu karke, aap bolte the. Aur Bengali to bade khubsurat hote hain waise, ho ya nahi ho, meri maa to bahut khubsurat thi. So ghar mein mother ko literature tha. Mother ने शादी करने के बाद फादर ने कहा कि भाई एक लैंग्वेज होती है उर्दू, तो मदर ने कहा हम सीखेगा. फिर मेरी मदर ने जो उर्दू सीखी, सो मैं मुझे बड़े नाज के साथ कहना पड़ रहा है कि बहुत कम ऐसी बंगाली महिलाएं होंगी जो उर्दू, फारसी और अरबी की विद्वान थीं. तो जो कुछ मेरे अंदर है वो सब मेरी मदर की वजह से है. मैं उन्हीं की वजह से मैं बहुत अर्ली एज में, आप ताज्जुब करेंगे भाई, 7th स्टैंडर्ड 8th स्टैंडर्ड तक आते आते
मैंने वेद पढ़ लिए थे, उपनिषद पढ़ लिए थे, मैंने एट्थ स्टैंडर्ड तक कुरान पढ़ लिया था, बाइबल पढ़ ली, तुरा पढ़ लिया, जबूर पढ़ लिया। माँ ने मुझको बोला बेटा पढ़ो पढ़ो, और किसी भी लैंग्वेज के लिए वो इतनी सेंसिटिव थी बंगाली होते हुए कि बंगाली ब्राह्मण, और वो जिस तरह से अनीस के मरसिए पढ़ती थी, जिस तरह से उन्होंने कहा बेटा देखो जो इस्लाम मुसलमान, बाय द वे आई एम एन एग्नोस्टिक, जस्ट टू मेक मैटर्स वेरी सिंपल, आई टेल पीपल दैट आई एम एथियस्ट, बेसिकली आई एम एन एग्नोस्टिक, आई हैव गॉट नथिंग टू डू, मेरा धर्म से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए अधर्म से भी लेना देना नहीं है। डबल मीनिंग का डायलॉग बोल दिया मैंने। एनीवे, सो मदर ने मुझको कहा कि अगर आप जैसे इस्लाम में कलमा पढ़ा जाता है, सो आप देखेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह, अरबिक का जो अल्लाह है वो पैलेट को टच करके जाता है, सो इट्स नॉट अल्लाह, इट्स अल्लाह तस्बहुना अल खैर कुलाम वंत बे खैर कैफ अक्सिद अलहम्दुलिल्लाह, इट इज लाइक दिस। सो वेन यू हैव टू चैंट, दिस इज द लैंग्वेज आई एम टॉकिंग, आप लोग लैंग्वेज समझ रहे, लिटरेचर का मतलब लैंग्वेज है ना, लिटरेचर का मतलब माइम नहीं है ना, आप समझे ना। सो उसको ऐसे ही बोला जाता है। अरबिक की बात चली है तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर एक व्यक्ति को, मैं काफी ट्रेवल किया है मैंने, एक बंदा है, अगर उसको संस्कृत अरबिक और चाइनीज आती है तो वो दुनिया की तकरीबन सारी भाषाएं बोल सकता है, क्योंकि संस्कृत का उद्गम यहां से है। ये जो रेजोनेटर्स है वो इस्तेमाल किए जाते हैं जापानीज फोक फॉर्म में, काबुकी और नो में वो लोग कंधे को भी रेजोनेटर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कॉमन आदमी संस्कृत यहां से है। सुनिए आप, जटाट विग्गल जल प्रवाह पावत स्थले गले वला मवलबिते भुजंग तुंग मालिकाम डमड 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 निनाद वड डमर वयम चकार चंड तांडव तनो तुनः शिवाशम जटाकटाह संभ्रम निलिंप निर्जरी समा विलोल वीच वल्लरी विराजमान मूर्धनि धगत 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 ज्वल ललाट पट पाव की किशोर चंद्रशेखर रति प्रति क्षणो मम। ये देखिए यहां से जा रहा है अरबिक, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये पूरा है। देखिए यहां से ये कवर हो गया, ये कवर हो गया, अब ना ये बचा, ये तो नी हाउ मा हाउ बहुत नी थाई के चिला वो आई नी वो आई ये हूँ वा आई एम एक्चुअली स्पीकिंग चाइनी नी हंग प्यांग यांग नाइस मीटिंग यू वो आई नी मतलब आई लव यू हाउ बहुत नी थाई के चिला ये यही ऐसे बोलना। अगर आपने ये रेजोनेटर कवर कर लिए तो दुनिया की जितनी मेजर लैंग्वेजेस हैं आप बोल सकते हैं। फ्रेंच का ज रह जाएगा, फ्रेंच का ज रह जाएगा और डच का ई रह जाएगा। ये दो जो साउंड है वो चूक जाएगी लेकिन भाषा हो जाएगा। अभी आपको एक और पहलू बताते हैं अनु जी का। द टाइटल ऑफ दिस प्रोग्राम इज रोमांस विद म्यूजिक, सो लेट्स डील विद रोमांस फर्स्ट। ये बहुत रोमांटिक हैं, बहुत ज़्यादा है और बहुत फास्ट हैं। इन्होंने 30 मार्च को लड़की को देखा, 31 मार्च को प्रपोज किया और 17 अप्रैल को शादी कर ली। और शीज़ हियर, और आपको क्या लगता किसी और के? तो अब ये तो हो गया, अब वो बताना चाहें तो बता सकें, लेकिन मेरा सवाल ये है कि आप उनको गाना कौन सा सुनाते हैं? नहीं यार, देखिए रोमांस, व्हेन रोमांस विदर्स अवे देन लव ब्लूम्स। रोमांस में जरूरी नहीं है कि लव हो, हाँ लव के अंदर रोमांस होता है। सो आई हैव बीन ए फर्म बिलीवर ऑफ लव। देखिए बट इंग्लिश साहित्य में हो कि उर्दू साहित्य में हो, रोमांस की बात की गई है लेकिन वो लव का ज्यादा पहलू आ गया है। आपने बात की है तो मैं बताना चाहूंगा आपको रोमांस और लव के बारे में। एक प्ले है विलियम शेक्सपियर का, उसमें बड़ा फेमस ओपनिंग स्पीच है, ड्यूक और सीनो कैरेक्टर है उसकी स्पीच है, आप सबको मालूम होगा। इफ म्यूजिक बी द फूड ऑफ लव गिव मी एक्सेस ऑफ इट दैट सफोकेटिंग द एपेटाइट मे सिकन एंड सो डाई, आप सबको मालूम है। लेकिन उसी में आगे चलकर उसकी एक बहुत खूबसूरत लाइन है,
Mulaiza farmayega. When mine eyes did see Olivia first, when mine eyes did see Olivia first, me thought she purged the air of pestilence. Me thought she purged the air of pestilence. That instant was I turned into a hart, and my desires like felon cruel hounds ever since pursue me. So away before me to the sweet bed of flowers, love thoughts lie rich when canopied with the bars. When mine eyes did see Olivia first, me thought she purged the air of pestilence, purgation. Ab suniye Ghalib kya bolta hai. See dijiyega. Same thought. Rone se aur ishq mein bebaak ho gaye. Rone se aur ishq mein bebaak ho gaye. Dhoye gaye hum aise, dhoye gaye hum aise ke bas paak ho gaye. Rone se aur, when mine eyes did see Olivia first, me thought she purged the air of pestilence. Do great logon ne, agar aap Vatican jayenge, prem shashwat hai. Love is eternal. Romance withers away. Love remains there, intact, solid. It is the focal point of your existence. You see, when you go to Vatican City, you will find a whole section about one parable in the Holy Bible. It depicts when the Lord Jesus Christ reached to the seashore, the sea turned into red wine. Jab Isa samudra ke kinare pahunche, to pura samudra lal sharab mein badal gaya. Sea has turned into red wine. Scholars ne, academicians ne, theologians ne, intellectuals ne, iske liye na jaane kitni kitab likhi hai. Pura ek rack hai Vatican City mein iski vyakhya karne ke liye. Aaj se 150 saal pehle England ke school mein ek teacher ne ye kahani sunayi apne bachchon ko aur kaha, ये जो कहानी है इसको सुन के जो तुम्हें समझ में आता है अपने हिसाब से लिख दो. When Lord Jesus reached to the seashore, sea turned into red wine. सब बच्चों ने लिखना शुरू कर दिया. मैं आपको बताना चाहता हूं, आप सब लोग बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, बड़े समझदार लोग हैं, भाषा जानते हैं. अंग्रेजी का सी, S E A, this term sea is a feminine gender. It's not masculine gender. Like ship, ship is called she, not he. Lekin Hindi ya Sanskrit ka samudra masculine gender hai. Ye dhyan rakhiyega. English ka sea is a feminine gender. To bachcho ne likhna shuru kar diya is parable ke bare mein. Jesus pahuncha, pura समुद्र रेड वाइन हो गया. बच्चों ने लिखना शुरू किया. एक बच्चे ने 5 मिनट के अंदर अपनी आंसर बुक वापस दे दी टीचर को. टीचर ने कहा, लिख दिया? हाँ, यस यस, आई डिड इट. एंड द टीचर ओपन द नोटबुक. वन सेंटेंस, ओनली वन सेंटेंस. ऑल द पीपल हु, दोज हु आर प्रेजेंट हियर, दोज हु आर फॉन्ड ऑफ लिटरेचर, प्लीज विद माई फोल्डेड हैंड्स, please, please note down. Boy said yes, one sentence, one line, and he wrote, the sea saw her master and blushed.
The sea saw her master and blushed. ये बच्चा आगे जाके पूरी दुनिया में लॉर्ड बायरन के नाम से मशहूर हुआ था. And this is the best definition. Nobody could define this parable in such an exquisite. It's a celestial experience when I share this experience with the people in Europe and America. The sea saw her master and blushed. Master. Us waqt tak shayad English dictionary ke andar Sanskrit ke education system ka ek term include nahi kiya gaya tha. India ke education system ka ek word concise Oxford aur Chambers ki dictionary mein aise ka aisa hi include kar liya gaya hai. Yahan baithe hue har vyakti ko wo word malum hai aur usko explain karne ki zarurat nahi hai aur wo word hai guru. गुरु अब अंग्रेजी साहित्य का वर्ड हो गया है. गुरु में मास्टर भी है, टीचर भी है. गुरु में गुरु गोविंद दोनों खड़े. काके लागू पाए बलिहारी गुरु आपनों गोविंद दियो बताए. गुरु ये गुरु जो है ये कोई एक इंडिविजुअल भी हो सकता है, आप सब भी हो सकते हैं. मेरे लिए तो कुत्ता भी गुरु हो सकता है. मीरा मीरा के टाइम पर भक्ति रस की जो धारा बह रही थी हिंदुस्तान. आप सब हिंदी समझ लेते हैं ना. क्योंकि मुझे कभी कभी डर लगता है कि हिंदी मुझे हिंदुस्तान में कहीं फॉरेन लैंग्वेज तो नहीं हो गई है. मीरा ने अपने टाइम के किसी भी एनलाइटेंड सेंट को अपना गुरु नहीं बनाया. मीरा झुक गई संत रैदास के सामने. कॉबलर थे वो, जूते बनाते थे. और मीरा ने कहा गुरु मिलिया रैदास जी. कभी समय हुआ तो मीरा को डिफाइन करूंगा, मीरा को एक्सप्लेन करूंगा आपके सामने. अभी तो गुरु गुरु की बात चली है, बात से बात निकली है. मैं तो कुछ सोच के तो आया नहीं था यहां पर कि क्या बोलूंगा. तो गुरु ध्यान रखिएगा इंग्लिश साहित्य का वर्ड भी हो गया, इंग्लिश डिक्शनरी का पार्ट हो गया है, संस्कृत से गया हुआ. और गुरु संस्कृत के दो लेटर्स से बना है. यह संस्कृत का एक एक लेटर ग में ओ की मात्रा गो प्लस रू दीर्घ रू. यू अंडरस्टैंड व्हाट इज दीर्घ एंड लघु, आई एम श्योर यू. गु प्लस रू मिला के बना है गुरु. सो नाउ लिसन, संस्कृत में गु का मतलब होता है अंधेरा. क्या मतलब होता है? डार्कनेस. और संस्कृत में रू का मतलब होता है दूर करने वाला. जस्ट कंबाइंड इट, अंधेरा दूर करने वाला, द वन हु इरेडिकेट्स द डार्कनेस इज कॉल्ड गुरु. ये तो टके छाप गुरु हैं ये सब, इनको कुछ पता भी नहीं है. हमने तो गाना बना दिया था एक फंक्शन में, बोल रहे थे, कह रहे थे आप आसाराम के ऊपर बोलिए. हमने कहा मेरा नाम आसाराम, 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 जूही चांदनी मोना चंपा उनसे ही है मुझको कहा. अनु जी, अब आपका जो एक बहुत दूसरा एस्पेक्ट है विच इज एक्टिंग, विच वी हैव नॉट येट कम टू एक्टिंग. यू स्टार्टेड, ही हैज अ डिस्टिंक्शन. आई थिंक द सेकंड पर्सन इन द इंडियन फिल्म इंडस्ट्री हु इन हिज फर्स्ट रोल एक्टेड ए कैरेक्टर विच वॉज फार अबव हिज एज. वन वॉज यू नो मिस्टर अनुपम खेर इन सारांश एंड अदर इज अनु जी इन एक रुका हुआ फैसला. उसके बारे में कुछ बताएंगे एंड हाउ योर जर्नी स्टार्टेड. ऑफ कोर्स इट हैज पीक्ड एट विकी डोनर नाउ. एक रुका हुआ फैसला इज बेस्ड ऑन एन इंग्लिश प्ले कॉल्ड 12 एंग्री मैन. इनिशियली हिंदी एडेप्टेशन ऑफ एक रुका हुआ फैसला वॉज डायरेक्टेड बाई माई एल्डर ब्रदर रंजीत कपूर एंड लेटर बासुदा बासु चैटर्जी मेड अ फीचर फिल्म बेस्ड ऑन दिस प्ले. So it was the same casting altogether. So when I did the play with brother, it was 1981. 81 के समर्स के अंदर ये लॉन्च हुआ था.
So मैं कितना 1956 born हूँ, तो कितना 25 साल का था. I was 25 years old when I did. लेकिन चलो ठीक है, हमारी शक्ल हीरो जैसी थोड़े. अगले जन्म में no talent, only beauty मांगता है. जी कुछ पूछते हैं. तो उसके बाद अब विकी डोलर has really made you very popular and उसके बारे में कुछ बताएं, because it's such a good subject concept, it has got the imagination of the masses and it became a very successful film and it was, I think, mostly or a greater part of share goes to your acting and the characterization of the doctor there. When Shujit came with his producer, John was not part of the producer consortium at that moment. So I said, mere ko do din do, phir main script padh ke batata hu aapko. I have always been very choosy. Yaar kya kare, pehle to 10-10,000. Aapko malum hai, jab maine theater company join ki thi, my salary was 2 rupees per day. So I have seen life. I used to live in tents. Yeah, aur lota leke nadi ke upar jana samajhte na aap. हाँ, वो सब देखा है. तो वो टेंट से लेके और 5-star होटल की जर्नी और बुलक कार्ड से लेके प्राइवेट जेट, वो भी देख लिया है सब. तो जिंदगी के सारे कलर्स देखे. सो मैंने कहा, भाई 2 दिन मुझे दे दो पढ़ने के लिए. और एक अपॉइंटमेंट था. अपॉइंटमेंट उन्होंने कहा कि जी वो थोड़ा डिले हो रहे हैं या कुछ पता नहीं, ऐसा था. 2011 की अर्ली की बात है. So I started reading the script, very first from the first scene. मैंने बैठे बैठे पूरा पढ़ लिया. मैंने कहा, अब आप लेट हो रही हो, एक जर्नलिस्ट थी कोई, मैंने कहा लेट हो रही हो तो अब पूरी लेट जाओ, अभी मत आना. और मैंने 1 या 1.5 या 2 घंटे के अंदर स्क्रिप्ट पढ़ के कहा, मैंने कहा शुजीत आ जाओ तुम. कहले सर कल आता हूँ मैं. शुजीत केम नेक्स्ट डे. मैंने कहा कमाल की स्क्रिप्ट लिखी है. और देखो भाई, अगर सक्सेस का फॉर्मूला किसी को मालूम होता तो हम सब स्टीवन स्पीलबर्ग नहीं बन गए होते. हमें मालूम नहीं है सक्सेस का. सक्सेस हमारे हाथ में नहीं है दरअसल, लेकिन अच्छा काम करना हमारे हाथ में है. मैंने कहा तुम्हारा सब्जेक्ट कमाल का है, ये तुम्हारा कंटेंट है, ये तुम्हारा सब्जेक्ट है. समझ लो, ये दिस इज द एज. इधर गए बोरिंग, इधर गए वल्गर. वल्गर होते ही फैमिली तो नहीं आएंगी. और कभी मौका मिला तो आपको बताऊंगा मार्केटिंग स्ट्रेटजी के बारे में कि किस चीज को कितना वल्गर करना है. नहीं नहीं नहीं, आपको कभी मौका मिला तो मैं आपको ऐसे ऐसे वल्गर गाने सुनाऊंगा, इंडिया में कोई नहीं सुना पाएगा आपको. मैं मास्टर हूं वल्गर गानों का. लेकिन अवेयर, होश के साथ करना कि तुम वल्गर कर रहे हो. वल्गर काम करते हुए तुमको लगे कि मैं तो बस कमाल का काम कर रहा हूं, ऐसा मत करना. होश रहना चाहिए. सो मैंने कहा इधर गया तो बोरिंग, इधर गया तो वल्गर. कहने सर मैं सिर्फ यही सुनने आया था. मैंने कहा मैं वल्गर काम मैंने कभी किया नहीं है. हाँ, मैंने इनिशियली पैसे के लिए कभी ऐसा हो गया था. एक बार 1988 में एक बंदा आया, उसका नाम केसर सिंह मागू था. तो उसने मुझे रोल सुनाया तो वो मुझे इमीडिएटली 15 मिनट में समझ में आ गया कि सेमी पोर्नो फिल्म है ये. तो मैंने अपने, मेरा सेक्रेटरी हुआ करता था भूपी, तो मैंने कहा उसको जाने के बाद, मैंने कहा भूपी यार ये नहीं करना यार. तो उसने मुझसे कहा कि बाऊजी स्ट्रेट तो नो नहीं कर सकते ना, ऐसी फिल्म इंडस्ट्री में स्ट्रेट नो करना अच्छी बात नहीं मानी जाती. तो मैंने कहा ऐसा कर ले तू, कितने दिन का काम है? कहते जी 5 दिन का काम हैगा, कि 5-6 दिन का. मैं क्या 8,000 रुपये पर डे मांग ले, 8,000 रुपीज़ पर डे. कहला सर की कर रहे हो जी, अपन तो 3,000 रुपये पर डे वाले. मैंने कहा अपने को कर ली नहीं. मेरा बैड लक, प्रकाश अग्रवाल उस प्रोड्यूसर का नाम था, तो मेरा बैड लक के प्रकाश ने कहा कि मेरे सेक्रेटरी से कहा नहीं नहीं 8,000 रुपये पर डे ठीक है. वो मेरा सेक्रेटरी मेरे पास आया, उसने कहा कि जी वो तो मान गए. मैंने कहा फटे मुंह, अब तो करना पड़ेगा. तो मजबूरी में वो वल्गर फिल्म पोर्नो फिल्म करनी पड़ी है. और उसमें तो पूरा एक डायरेक्टर जो था ना वो शॉट लगाता था वो, और मुझे सचमुच बहुत फनी लगता था. मैं होश में था कि वो ट्रॉली शॉट लगाता था
और कहता था कि वो पहला शॉट था कि वो लड़की नीचे है और मैं स्मूच कर रहा हूँ उसको, वो ढाई मिनट का स्मूचिंग पूरा, हमने भी किए हैं ना सब, लेकिन मजबूरी में किए भाई. सो सचमुच कहता हूँ किचन चलाने के लिए. तो वो कहता था कि जी ए देखो ए ट्रॉली शॉट है का, ए ट्रॉली चल, यू अंडरस्टैंड व्हाट इज ट्रॉली ना, एक ट्रैक के ऊपर एक कैमरा रखा जाता है वो स्मूथ ऑपरेशन के लिए, ऐसा रेल की तरह चलता है वो. कहता जी ए ट्रॉली, ए देखो ए चला, ए जेके ट्रॉली चली, हाँ चुम्मी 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 चुम्मी, होल्ड होल्ड, ते तुसी चार्ज करो, तुसी चार्ज करो, अन्नू जी नो एक्सक्लूड करो, ते कुड़ी दे बस्ट के ऊपर चार्ज करो, तो जो फोकस होता है, ये इस इंस्ट्रक्शन होते हैं, ये सब किया है, सब देखा है, जिंदगी के सब कलर देखे हैं. लेकिन कम बैक टू विकी डोनर, मैंने कहा ये वल्गर किया तो गड़बड़ हो जाएगी. वी शुक हैंड्स और किसी भी एक दिन ये नहीं हुआ है कि मैं और सुजीत सरकार किसी दूसरे ट्रैक के ऊपर हूं. इतनी खूबसूरत स्क्रिप्ट लिखी है. एंड यू वन ऑलमोस्ट एवरी पॉसिबल अवार्ड फॉर दैट मूवी एज बेस्ट सपोर्टिंग. जी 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 जी, आई डिड. नॉट मेनी पीपल नो दैट ही हैज ऑल्सो वन ए नेशनल अवार्ड फॉर बेस्ट डायरेक्टर. And that happened very early in your career, and somehow you have not directed too many films. I'm going to direct now. You are going. Yes, yes. आप उसके बारे में बताइए. अभय, I used to get along very well with the Bachchans, so I consider Jaya ji as my elder sister. I call her Virangana. Virangana एक संस्कृत का टर्म है, आई डोंट नो इंग्लिश में उसको कैसे कर पाऊंगा. वीरांगना तो किसी लेडी को बहुत मान देना हो तो आप वीरांगना, आप बहुत ओड़िया, फिर तो क्या प्रॉब्लम है, अरे वीरांगना. सो मैं बैठा हुआ, मैंने सडनली एक कहानी सुनानी शुरू की, ऑस्कर वाइल्ड की एक कहानी, द कैंटरविल्स गोस्ट. तो दीदी ने कहा कि हमारे लिए क्यों नहीं बनाते हो तुम, तो मैंने कहा हाँ हाँ बनाते बनाते. मैं चला आया, दो तीन दिन बाद उनका फोन आया, कह लगे अनु अमित जी पूछ रहे थे कि शायद तुमने कैजुअली लिया इस चीज़ को, वी आर वेरी सीरियस. तो मैं अब जागा, मैंने कहा यार बड़े लोग हैं, बड़े लोग, हाँ आ जाना हम. देन आई स्टार्टेड वर्किंग, देन आई आस्क्ड माई सिस्टर सीमा टू राइट द स्क्रीन प्ले एंड द डायलॉग एंड ऑल, और इस तरह से मैंने वो फिल्म बनाई. दिस वॉज इनॉग्रेटेड ऑन 1st February, आई थिंक 1st or 2nd February 1995 इन सिरी फोर्ट बाय सोनिया गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, सोनिया गांधी, टी एन सेशन, माधवराव सिंधिया, दे ऑल वॉच द फिल्म. और 10 मिनट के बाद वो फिल्म रोक के जय जी दीदी मेरे पास आई, कह लेंगे सोनिया गांधी आपके साथ बैठ के देखना चाहती हैं इस फिल्म को. अभय इस फिल्म का नाम था. और जहां पर ऑस्कर वाइल्ड ने फिलोसॉफिकली उसको जहां पे छोड़ा है, मैंने भारतीय दर्शन मिला के बगैर बोर किए हुए उस कहानी को आगे बढ़ा दिया है. क्योंकि जी ताली बजाए कोई प्रॉब्लम नहीं है. दया, पिटी, पिटी के लिए मुझे ऊपर पेडेस्टल पर आपको नीचे होना पड़ेगा. जो पिटी है दया है, और इसके अपोजिट है करुणा, अंग्रेजी में उसको कंपैशन बोलते हैं. नरोत्तम कवि ने इतनी खूबसूरत कविता लिखी है. अंग्रेज लोग कंपैशन का बहुत इस्तेमाल, जीसस कंपैशन का बहुत इस्तेमाल करते हैं. करुणा, करुणा उड़िया में वर्ड है, करुणा 100% है. ऐसा हो ही नहीं सकता कि उड़िया में वर्ड नहीं हो. सो अब आप देखिए कि द्वारपाल के पास जाके सुदामा कहता है, सुदामा है उड़िया साहित्य में भी सुदामा है, और कृष्ण के द्वारपाल है उनसे जाके सुदामा कहता है कि कहना सुदामा आया है. सो द्वारपाल जाके श्री कृष्ण को कहता है कि सीस पगा न जगा तन पर प्रभु जाने को आए बसे कहीं धामा. सीस पगा, ना सर पे पगड़ी है, ना जगातन पर, ना कपड़े हैं, फटे हुए कपड़े हैं, निर्धन था सुदामा.
सीस पगान जगा तन पे प्रभु जान को आहे बसे कही धामा, पूछत दीन दयाल को धाम बतावत आपनो नाम सुदामा। आपके बारे में पूछ रहा है और मैंने पूछा नाम क्या, तो उसने कहा सुदामा। कृष्ण सुनते हैं, दौड़ते हैं नंगे पैर, पीतांबर अटक जाता है, मुकुट ढलक जाता है, पहुंचते हैं और बाहर जाके सुदामा को गले लगाते हैं, सुदामा के पैरों को देखते हैं और कहते हैं ऐसे हाल बिहायन को पग कंटक जाल पुनी गढ़ जोए। तुम्हारे पैर में सखा कांटे हैं, क्या हाल बना रखा है। ऐसे हाल बिहायन को पग कंटक जाल पुनी गढ़ जोए, हाय महादुख पाए सखा तुम आए इतै न कितै दिन खोए। कहां थे तुम सफर करते हुए मेरे दोस्त, और देख सुदामा की दीन दशा। यू आर फॉलोइंग व्हाट आई एम सेइंग? और देख सुदामा की दीन दशा, करुणा करके करुणा निधि रोए। करुणा निधि कहते हैं जो करुणा के अवतार है वो पैशनेट होके, कंपैशनेट होके रोने लगे अपने दोस्त का। देखे दिस, ये लव था। देख सुदामा की दीन दशा, करुणा करके करुणा निधि रोए, और पानी परात को हाथ छुओ नहीं नैनन के जलसों पग धोए। वो दासियां जो थीं परात के अंदर एक थाली में पानी लेके आ गई थी, अपने घर पे कोई गेस्ट आता है तो उसके पैर धुलाते हैं, तो कृष्ण ने कहा नहीं, मैं अपने आंसुओं से अपने दोस्त के पैर धोऊंगा। क्या साहित्य तुम्हारा। ये साहित्य है, ये कंपैशन जो है, ये जो हिंदी और हमारे देश की लैंग्वेजेस के अंदर कंपैशन है वो किसी बायरन, किसी विलियम वर्ड्सवर्थ, किसी टेनिसन से कम नहीं है, ज्यादा है। रोमांस क्या होता है हम सिखाएंगे, वो क्या सिखाएंगे हमें। वेरी गुड। जो नाउ यू मेंशन दैट यू आर गोइंग टू डायरेक्ट ए मूवी, हैव यू डिसाइडेड? एंड हमारी तो ये ख्वाहिश है, यू नो ही इज सो टैलेंटेड एंड ही इज सो नॉलेजेबल, कि सम ऑफ द बेस्ट मूवीज आई हैव सीन द डायरेक्टर हैज रिटन द स्क्रीन प्ले एज वेल, सो वुड यू बी डूइंग समथिंग लाइक दैट एंड आल्सो गिव म्यूजिक? नहीं नहीं, बहुत सारे काम तो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन जो भी मैं करूंगा वो सब मेरे सुपरविजन के अंदर होगा, और कॉन्सेप्ट मेरा है, राइटर्स उसको लिख रहे हैं। एट दिस स्टेज आई विल नॉट रिवील, कमर्शियल पैसे के लिए काम करते हैं हम तो। बट इट इज डेफिनेटली कमिंग। या फिल्म मेकिंग इज ए कॉस्टली मीडियम एंड ए वेरी लेंथी प्रोसीजर है, तो करते करते वो 2014 हो जाएगा वो, तो अभी तो मैं, मेरे पास टाइम भी नहीं है 2014 में। और अब काफ़ी टाइम हो गया, बट एक कुछ आपकी मधुर आवाज़ में गाना, वो जो आपके साथ इतनी अच्छे अच्छे को होस्ट होते थे अंताक्षरी में, पल्लवी जोशी, दुर्गा जसराज वगैरह। अच्छा, उनमें से मतलब देखिए, एक दुर्गा जसराज ही मेरी दोस्त रही, रेनू का मुझे भाई मानती है, मैं उन बदनसीब हीरो में से हूं जिनकी नासिर काजमी की गजल है, मैंने कहा ना आपको, When romance withers away, then love blooms, what remains is love। नियते शौक भर न जाए कहीं, तू भी दिल से उतर न जाए कहीं। नियते शौक भर न जाए कहीं, तू भी दिल से उतर न जाए कहीं। आरजू थी तू यहां आए, आरजू थी तू यहां आए और फिर उम्र भर न जाए कहीं। क्या बात। आरजू थी तू यहां आए और फिर उम्र भर न जाए कहीं। आज देखा है तुझको देर के बाद, देखिए रोमांटिक क्या है, हम हिंदुस्तानियों से ज्यादा भाई इसमें तो हो ही नहीं सकता है कोई। आज देखा है तुझको देर के बाद, आज का दिन गुजर न जाए कहीं। क्या? आज देखा है तुझको देर के बाद, आज का दिन गुजर न जाए कहीं। और आप सब लोगों के लिए, इतने सुंदर सुंदर लोग बैठे हुए हैं, आप सब लोगों के लिए शेर नजर है। नजर करने का मतलब मैं ये सब प्रेम भेंट आपको करता हूं, ना मिलाकर उदास लोगों से, ना मिलाकर उदास लोगों से हुस्न तेरा बिखर न जाए कहीं। क्या बात है। ना मिलाकर उदास लोगों से हुस्न तेरा बिखर न जाए कहीं।
आओ कुछ देर रो ही ले नासिर। नासिर, नासिर काजमी की रचना है। अंबाला से पाकिस्तान चले गए थे, सारी उम्र रोते रहे कि क्यों छोड़ के हिंदुस्तान से चले। आओ कुछ देर रो ही ले नासिर, फिर ये दरिया उतर ना जाए कहीं। नियते शौक भर न जाए कहीं, तू भी दिल से उतर न जाए कहीं। नियते शौक भर न जाए कहीं, ना मिला कर उदास लोगों से, ना मिला कर उदास लोगों से, हुस्न तेरा बिखर न जाए कहीं। हुस्न तेरा बिखर न जाए कहीं। ये तो नूरजहां मैडम ने गजल गाई थी, लेकिन देखिए अब शम्मी कपूर की गाई। रमन, इस रंग बदलते दुनिया में, इस रंग बदलते दुनिया में, इंसान की नीयत ठीक नहीं। क्या बात है, क्या बात। निकला न करो तुम सज धज कर, ईमान की नीयत ठीक नहीं। इस रंग बदलते दुनिया में, ईमान की नीयत ठीक नहीं। निकला न करो तुम सज धज कर, ईमान की नीयत ठीक नहीं। इस रंग बदलती दुनिया में, शेर मुलाजा फरमाएगा कि ये दिल है बड़ा ही दीवाना, छेड़ा न करो इस पागल को, ये दिल है बड़ा ही दीवाना, छेड़ा न करो इस पागल को। तुमसे न शरारत कर बैठे नादान की नीयत ठीक नहीं। इस रंग बदलती दुनिया में, मैं कैसे खुदा हाफिज कह दूं, मुझको तो किसी का यकीन नहीं। मैं कैसे खुदा हाफिज कह दूं, मुझको तो किसी का यकीन नहीं। छुप जाओ हमारी आंखों में, भगवान की नीयत ठीक नहीं। इसे आई एम श्योर रफी साहब मस्ट बी अप्रिशिएटिंग इन हिज ग्रेव कि एक अनु जी हैं जो इज डूइंग फुल जस्टिस टू हिज सिंगिंग। नहीं ना, सिंगिंग नहीं, मैं तो पोएट्री सुना रहा हूँ, लिटरेचर पोएट्री सुना रहा हूँ, पोएट्री सुना रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ। ऐ दिल चल पी कर घूमे, इन्हीं गलियों में झूमे। ऐ दिल चल पी कर घूमे, ऐ दिल चल पी कर झूमे, इन्हीं गलियों में घूमे। यहाँ तुझे खोना था, बदनाम होना था, हुआ ए, क्या हुआ। क्या पोइट्री है, पोइट्री बता रहा हूं मैं आपको, पोइट्री बता रहा हूं, पोइट्री पोइट्री। अच्छा तो हम चलते हैं, कितना सहज है, सहज है। फिर कब मिलोगे, जब तुम कहोगे, जुमेरात को, ना ना आधी रात को, कहा वही जा कोई आता जाता। ये रोमांस है। और अच्छी कंपोजिशन के अंदर सही अगर वर्ड आ जाए, सही कविता आ जाए, तो वो साहित्य बन जाता भाई। मजनू सुल्तानपुरी, कैफी आजमी,
साहिर राजा मेहंदी अली खां. अरे बाप रे. लग जा गले के फिर ये हसी रात हो न हो, शायद इस जन्म में मुलाकात हो न हो. लग जा गले पास आइए के हम नहीं आएंगे बार बार, बाहें गले में डाल के हम रोल जार जार, आंखों से आंसुओं की ये बरसात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो. लग जा गले. ये मदन मोहन है, रिटन बाय राजा मेहंदी अली खान. मदन मोहन was... हम और तुम और ये समा, क्या नशा नशा सहे. हम और तुम और ये समा, क्या नशा नशा सहे. बोलिए न बोलिए सब सुना सुना सहे. हम और तुम और ये समा, क्या नशा नशा सहे. आज बात बात पर अश्क क्यों मचलने लगे, आज बात बात पर अश्क क्यों मचलने लगे. थर थराए होंठ क्यों अश्क क्यों यूं ढलने लगे. लिपटे गेसू खुलने लगे, लिपटे गेसू खुलने लगे. हम और तुम और ये समा, क्या नशा नशा सहे. बोलिए न बोलिए सब सुना सुना सहे. हम और तुम और ये समा, ये जब आप करेंगे ना, हम और तुम और ये समा, वो आपका बॉडी लैंग्वेज हो जाता है. ये मैं यही कहने वाला था कि हमने एक्टिंग, आपकी सिंगिंग, यू नो, यू आल्सो हैड अ वेरी यूनिक स्टाइल ऑफ डांसिंग. वो बहुत दिनों से हमने देखी नहीं है, बट एवरीबॉडी रिमेंबर्स दैट. वो कभी मौका मिलेगा करेंगे. वो तो क्या है कि गाना जब आप गा रहे होते, कि मैं गाना गाने वाला नहीं हूँ ना, मुझे तो लोग, करोड़ों लोग गाना गाते हुए देखते थे. आप ध्यान रखिए, गाना गाते हुए देखते थे. इसलिए जब आपको लोग देख रहे हैं, हम और तुम और ये समा, क्या नशा नशा सह, क्या क्या तू तुझे देख रहे हैं. बट वो जो आपका एकदम फ्लोर पे चले जाना, दैट वाज क्वाइट अमेजिंग. ए देना, ए ए. देखिएगा पोइट्री, मुखड़ा मुखड़ा, एक सुर कम कर लेना. जी जी नहीं, कम करना, कम करना, कम कर. देखिएगा इतना सा मुखड़ा है. या वेरी गुड दादा, शाबाश, जोरदार तालियां दादा के लिए. गले लग जा मेरे सपने
mere apne mere paas aa ho ho aa gale lag ja mere sapne mere apne mere paas aa ho ho aa gale lag ja antara आबाद है तू मेरी धड़कनों में मेरी जान तुझ में बसी है बादल से जो आस है मोर को मेरे दिल को वो तुझसे लगी है एक तेरी मुस्कान अंगड़ाई लेती हुई मेरी तकदीर जागे एक तेरी झलकी चली आए पल में मेरी मंजिलें मेरे आगे आ गले लग जा मेरे सपने मेरे अपने मेरे पास आ गले लग जा। So, आपको जब करना होता है आप लोग जब लिखेंगे राइटर तो सड़े हुए फेस के साथ नहीं लिखिएगा डांस कीजिएगा नाच के लिखिएगा गाते हुए लिखिएगा तभी तो आएगा भाव भाई। एक लास्ट एफ एफ से एफ से दरे नारे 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 क्या बात है देखिए अभी मैंने फिल्म फेयर स्पीच में एक फिल्म फेयर अवार्ड लेते हुए एक स्पीच बोल दी थी बड़ा बड़ा इंटरनेट पे बेट हिट हुआ पूरी इंडस्ट्री में वो कह ले आपने क्या शेर बोल दिया हर घड़ी चश्मे खरीदार में रहने के लिए चश्मे खरीदार मतलब जो बायर है हर घड़ी चश्मे खरीदार में रहने के लिए कुछ हुनर चाहिए बाजार में रहने के लिए हर घड़ी चश्मे खरीदार में रहने के लिए कुछ हुनर चाहिए बाजार में रहने के लिए अब तो बदनामी का शोहरत से वो रिश्ता है शोहरत मतलब फेम बदनामी मतलब तरुण तेजपाल हर घड़ी चश्मे खरीदार में रहने के लिए कुछ हुनर चाहिए बाजार में रहने के लिए अब तो बदनामी का शोहरत से वो रिश्ता है कि लोग नंगे हो जाते हैं अखबार में रहने के लिए आप में से बहुत ज्यादा लोग क्लेम नहीं कर सकते हैं कि आप अच्छे सिंगर हैं सिंगिंग अथाह सागर है लेकिन आज इस भुवनेश्वर लिटरेचर फेस्टिवल में एक वो घटना होने जा रही है कि यहां बैठा हुआ हर व्यक्ति जब घर पे जाएगा तो आपके मन में मैं बता दूं आपको मैं झूठी तारीफ नहीं करता हूं आपके मन में ये फीलिंग आएगी आज अन्नू कपूर ने हम सबको सिंगर बना दिया आज अन्नू कपूर ने हमको बेहतरीन पोइट्री का बेहतरीन गाना गवा दिया वो सब आज यहीं पर क्रिएट करेंगे सोच के थोड़े आया था बस आपको मेरे डायरेक्शन के हिसाब से चलना है और देखिएगा कि क्रिएटिविटी यहां पर कैसे लहराई जाती है जब मैं आपको इशारा करूंगा तभी आप गाएंगे उससे पहले कोई ताल भी नहीं देंगे डिसिप्लिन की तो बहुत जरूरत होती है ना आर्टिस्ट बोहेमियन होता है लेकिन इसके अंदर थोड़ा डिसिप्लिन हो जाए तो वही जीनियस हो जाता है ध्यान रखिएगा आप ताल भी मत दीजिएगा सीधे जब मैं आपको बोलूंगा तब गाए आप देखिए रिदम भी दीजिएगा हो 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 आहा हा आहा हा दररा ये देख के दिल झूमा ली प्यार ने अंगड़ाए दीवाना हुआ बादल सावन की घटा छाई ये देख के दिल ली प्यार ने अंगड़ाई दीवाना हुआ बादल डाउं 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 ऐसी तो मेरी तकदीर न थी तुम सा जो कोई महबूब मिले दिल आज खुशी से पागल है
दिल आज खुशी से पागल है ए जान वफा तुम खूब मिले ए जान वफा तुम खूब मिले जीवन में मची हलचल और बजने लगी शहनाई Running out of time, but I'm sure it's not been enough. But we will request Annuji to come here again very soon.